आशा, मुझे याद किया आपने। आओ निगार खातून, तशरीफ रखो। काफी बरसों से मेरी निकाह याफ्ता जोजा हो तुम। हम दोनों ही जानते हैं कि मैं इस रिश्ते का ख्वाहिशमंद न था। मकतूल इब्राहिम पाशा और खजीना सुल्तान के हुक्म पर हुआ था ये, जानती हो ना? खैर होगी इंशाल्लाह। मेरे लिए तो सब खैरियत ही खैरियत है, लेकिन तुम्हारे बारे में ये नहीं कह सकता। से जो कहा था याद है तुम्हें? ख्वाब मत देखो, अपने कद से बड़े काम मत करो। तुम क्या और महरमा सुल्तान से शादी क्या? मेरा ख्याल है कि मैं कौन हूं अब समझ गई होगी तुम। करीब आओ। मैं तुम्हें तलाक देता हूं। तला तला तुम आजाद हो। शहजादी, वालिदा हुरम सुल्तान ने ये सारे पैरहन खास तौर पर आपके लिए मंगवाए हैं। इनमें से जो पसंद आए उन्हें मुंतखब कर लें ताकि दर्जियों को भिजवाकर काम शुरू करवाया जा सके। ले जाओ ये सब, मुझे कोई भी पसंद नहीं। शहजादी, पहले आप देख तो लें, बहुत खूबसूरत है सब। सब बुलावा, सुना नहीं कि मैंने क्या कहा? नहीं चाहिए मुझे कुछ भी। जा यहाँ से, तखलिया चाहती हूँ मैं। आपका जो हुक्म शहजादी। आका, मिस्र के सूबेदार खादिम सलमान पाशा तशरीफ लाए हैं। उसे आने दो। मेरे आका, खुश आमदीद सलमान पाशा। आफियत से होंगे आप, मुझे उम्मीद है। आपकी सलामती के लिए दुआगो हूँ आका। इस फानी दुनिया में आपका चेहरा मुबारक एक बार फिर देखना नसीब हुआ। अब मर भी जाऊं तो गम नहीं मुझे। आला, तुम्हारी सफरे हिंद की कामयाबी का चहर सू चर्चा है। तुम्हारी कामयाबी से यमन भी हमारी रियासत बन गया है। मांगो, क्या मांगते हो तुम? गद्दारी करने वाले ज़ेबित के सूबेदार नाहूद अहमद को गिरफ्तार करके फांसी देने के बाद अल्लाह के हुक्म से मक्का में हज की अदायगी का फर्ज पूरा किया। आका, मुझे इसके अलावा और क्या चाहिए? अल्लाह कबूल करे। आमीन। आका,
سفر سے پہلے آپ کے عنایت کردہ اختیارات سے مقتول ناہود کی جگہ یمن کے صوبے دار کے لیے غزہ ریاست کے مصطفیٰ کو تعینات کرنے کے لیے عرض کرنا چاہتا ہوں۔ مناسب ہے پاشا۔ پکڑو، ارے پکڑو اسے، شرم نہیں آتی تمہیں چوری کرتے ہوئے؟ چھوڑ دو مجھے، چھوڑ دو۔ رک جائیے صاحب، کیا غلطی ہے اس بچے کی؟ جوتا چرایا ہے میری نظروں کے سامنے، یہ کافی نہیں ہے کیا؟ کیا تم ذمہ دار نہیں ہو اس کے اس عمل کے؟ کوئی مجبوری ہوگی اس کی، اگر اس کے پیروں میں جوتا ہوتا تو کبھی یہ چوری نہ کرتا۔ تم کون ہو اے آدم، کیوں دخل دے رہے ہو؟ آرام سے بات کرو صاحب، تمہارے سامنے شیخ اسماعیل معشوق کی محترم ہے۔ آپ کا شکر ہے کہ وبا سے جان چھوٹ گئی، اللہ نے چاہا تو مرشد صاحب نے ایک دو مہینوں میں مکمل خاتمے کا بتایا ہے۔ انشاءاللہ لطف و پاشا، انشاءاللہ۔ لیکن آقا بہت جانی نقصان ہوا ہے، وبا کے خوف سے مہینوں سے لوگ گھروں میں بند ہیں اور دکاندار پریشان ہیں، خاص اقدامات کی ضرورت ہے۔ بجا کہا آپ نے لطف و پاشا، اعلان کروائیں، وبا ختم ہو گئی ہے اور اسی وجہ سے دکانداروں سے 3 ماہ کا محصول وصول نہیں کیا جائے گا۔ جو فرمان میرے بادشاہ سلامت کا۔ سلمان پاشا، سفر ہند اور یمن کے متعلق تفصیلی معلومات چاہتا ہوں، اس کے علاوہ مصر کی کیا صورتحال ہے وہ سب بھی جاننا چاہتا ہوں۔ جیسے آپ کا حکم آقا، میں جلد اس کی تفصیلات تحریر کر کے پیش کروں گا۔ حالا آقا، ایک مسئلہ اور بھی ہے۔ کہو۔ اکسارے والے پیر علی صاحب کا بیٹا شیخ معشوقی پایا تخت واپس آ گیا ہے، اس غافل نے مسجد کے صحن اور بازار میں پھر سے واز دینا شروع کر دیا ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے ابو سعود صاحب؟ حضرت آقا، میں خود بھی ابھی لطف و پاشا سے سن رہا ہوں۔ اس شیخ معشوقی کے ساتھ اب مزید رعایت نہ برتی جائے، اگر میری حکم عدولی کر کے وہ پایا تخت آ گیا ہے تو پھر فوراً اسے گرفتار کر کے عدالت میں مقدمہ چلائیں، اسے سزا دی جائے تاکہ اس کی عقل ٹھکانے پر آ جائے۔ ملکہ، آپ کے حکم کے مطابق پیرہن منتخب کر کے مہرمہ سلطان کے پاس لے کر گیا تھا، لیکن وہ کافی برہم ہوئی مجھ پر، کوئی بھی پیرہن ایک نظر بھی نہیں دیکھا انہوں نے اور ہمیں باہر نکال دیا۔ سنبھل آغا، درزیوں کو میرے پاس بھیج دو اور پیرہن بھی یہاں لے آؤ، میں دیکھتی ہوں۔ آپ کا جو حکم ملکہ۔ ملکہ، یہ کیسے پیرہن ہے؟ کیا شادی کی تیاریاں شروع کر دی؟ عفیفہ خاتون، میں آپ سے یہی بات کرنا چاہتی تھی، آپ حرم کے سربراہ خزانچی اور میری نائب ہیں، سربراہ خزانچی اور نائب کی حیثیت سے مہرمہ کی شادی کی تمام ذمہ داری آپ پر عائد ہے۔ میرے لیے شرف ہوگا ملکہ، لیکن موسم بہار میں شادی ہونا ممکن نہیں کیونکہ وقت بہت کم ہے، ویسے بھی موسم سرما ختم ہونے کے قریب ہے اور ہمیں اس کے بعد تک انتظار کرنا ہوگا مجبوراً۔ عفیفہ خاتون، انتظار کی ضرورت نہیں ہے کوئی، یہ سال ختم ہونے سے پہلے ہی ہو جائے گی شادی، کیونکہ ہم صرف مہرمہ کی شادی نہیں کر رہے، اس کے علاوہ شہزادے بیاست اور جہانگیر کی رسم مسلمانی بھی ادا کرنا چاہتی ہوں میں، کسی قسم کی کوئی کمی نہیں رہنی چاہیے، خزانے سے اخراجات کرنے میں دریغ نہ کریں، سمجھ گئے آپ؟ جیسا آپ کہیں گی ویسا ہی ہوگا ملکہ۔ سنبھل آغا، تم شہزادوں کی رسم مسلمانی کی نگرانی کرو گے، فوراً سے بیشتر تیاریاں شروع کی جائیں، دونوں تقریبات کو بواقار دیکھنا چاہتی ہوں میں، شہزادی اور میرے شہزادوں کے شایان شان ہونا چاہیے سب کچھ۔ بالکل ایسا ہی ہوگا ملکہ۔ سنبھل آغا، شاہ سلطان کی کوئی خبر ہے کیا؟ ملکہ، ان کی طرف سے تو ایسی خاموشی ہے جیسے طوفان آنے سے پہلے ہوتی ہے۔ یہ خیر کی علامت نہیں ہے ملکہ، محتاط رہنا ہوگا ہمیں، وہ ضرور کوئی حملہ کریں گی۔ مجھے اس بات کا یقین ہے، لیکن وہ اس شادی میں رکاوٹ نہیں بن سکتی کیونکہ تیر کمان سے نکل چکا ہے،
वो कुछ नहीं कर सकती अब। जैसा कि देख रही हूँ, अपने शोहर को वजीर आजम बनाकर भी तुम्हारा काम खत्म नहीं हुआ। उनका इस मर्तबे पर मुस्तकिल होना अहम बात है। इसके बाद क्या होगा मैं तुम्हें बताती हूँ। रुस्तम दामाद के तौर पर दीवान में दाखिल होगा, पहली फुर्सत में लुत्फ पाशा से जान छुड़ाकर उनकी जगह ले लेगा। रुस्तम अब तक दयारे बाकर में है खजीना, और अभी शादी नहीं हुई है। मैं जानना चाहती हूँ तुम कैसे रुकावट बनोगी। सिर्फ एक ही रास्ता है इसका शाहबान, रुस्तम की जान लेना। इसके सिवा कोई दूसरी सूरत मुमकिन नहीं। रुस्तम तक पहले ही खबर पहुंच गई होगी। सबसे पहले वो निगार को तलाक देकर वहां से निकालेगा। हमारे बस में कुछ नहीं। हाँ, एक शहजादी के वकार के साथ खेलोगे तो यही होगा। बल्कि वो तुम्हारी वजह से राजी हुई है इस शादी पर। अफसोस, जानबूझकर इस आतिश में डाला है खुद को। हुरम सुल्तान के चाहने के बाद एक पत्थर भी नहीं ठहर सकता। आज या कल सर झुकाना ही था। ऐसा तो है, रुस्तम जानवर पालने वाले ने माजी में जो कुछ किया वो सामने है। अगर उसे ताकत मुयसर आ गई तो उसे कोई रोक नहीं सकता। तुम्हारा और मेरा पाया तख्त में जीना हराम कर देगा। अगर वो आग भी बन जाए तो पत्ता तक नहीं जला सकता। हाँ चलो, मेरी तो खैर है, तुम जरा अपना सोचो। साहब, शहजादी के तुम्हारे लिए जज्बात जानता है, वो आते ही तुमसे जान छुड़ाना चाहेगा। मेहरमा सुल्तान ने भी अगर गुस्से में सोचा तो तुम्हारे लिए मुश्किल हो जाएगी। मेरे लिए यूं भी कब आसानी रही है। ओहो ठीक है, रुको तो सही, कहां चले? सिल्विया खातून को ज्यादा इंतजार नहीं करवाना चाहता। मेहरमा, मुझसे मिलना चाहती हो? मुझे बताया गया। क्या हुआ तुम्हें, कोई मसला है बताओ। नहीं कोई मसला नहीं, तुमसे सिर्फ मुलाकात करना चाहती थी मैं। मेहरमा मेरी हमशीरा, हुआ क्या है, किसने रंज दिया तुम्हें? मेहमत, खुदा मदद करो मेरी, मैं रुस्तम पाशा से शादी करना नहीं चाहती, कुछ करना होगा तुम्हें। ये कैसे हो सकता है, तुमने तो खुद जाकर बात की थी आका से, इस शादी पर आमादा हो, तुमने खुद कहा था। मैंने गुस्से में आकर ये सब कुछ कह दिया। मैं आमादा नहीं हूँ बिल्कुल भी, वालिदा से बात करो, बाबा से बात करो, कुछ करो तुम खुदारा। ये क्या कह रही हो तुम मेहरमा, शादी का ऐलान भी करवाया जा चुका है, अब तुम इनकार नहीं कर सकती। और तुम किस वजह से फैसला बदल रही हो, किस पर गुस्सा था कि तुमने ये बात की आका से? मदद नहीं करोगे ना मेरी? इससे पहले तुम्हारी अकल कहाँ थी? और क्या तुम नहीं जानती हो कि आका का फैसला हमेशा अटल होता है और उस फैसले पर अमल किया जाएगा, कतन उसे रोकना मुमकिन नहीं। ठीक है फिर मेहमत, मैंने तुमसे कुछ भी नहीं कहा और तुमने कुछ भी नहीं सुना। मेरे बाबा पीर अली साहब कुतुब है और मैं उनका शागिर्द हूँ, और हम दोनों पर ईमान ना रखने वाले ईमान से खारिज हैं। कुतुब का सर अर्श पर और कदम फर्श पर होता है और वो तमाम जहानों के लिए साया होता है। अपने लफ्जों पर गौर करो साहब, तुम्हारी सब की सब बातें शैतानी हैं। इंसान को इंसान पैदा करता है, एक औरत के पास तुम जाते हो और जब औलाद पैदा होती है तो उसे खुदा का तोहफा कहते हो। तोबा करो, तोबा करो, तोबा करो, तोबा करो। ए लोगों, इस आदमी की मत सुनो, शैतान की बातों पर तवज्जो मत दो। अपना मुंह संभाल कर बात करो, मोहतरम के लिए तुम ऐसी बात नहीं कर सकते। मुहिद्दीन, मुझे शैतान करार दे रहे हो तुम, मैं इस पर बरहम नहीं होऊंगा, क्योंकि हर इंसान खुद अपने शैतान के साथ पैदा होता है और वो इसे वरगलाने का मौका जाने नहीं देता। ईमान भी शैतान भी
इंसान खुद होता है, वो उसी इंसान के अंदर होता है। तौबा करो साहब, तौबा करो, हम अल्लाह के बंदे हैं। शेख इस्माइल माशूकी साहब, सुल्तान सुलेमान खान के फरमान के मुताबिक आपको और आपके मुरीदों को ले जाने का हुक्म मिला है। इस मुनाफिक और इस्लाम के दुश्मन को ले जाएं, लटका दें इसे। आप खामोश रहें साहब, शेख साहब हमारे साथ आएं, दूसरी सूरत में हम जबरदस्ती करने पर मजबूर होंगे। ठीक है, अगर आका ने हुक्म फरमाया है तो फिर चले, ना इस दुनिया में ना ही उस दुनिया में मेरा हिसाब देने वाला और कोई नहीं। लटका दे इस आदमी को, आप क्या कहते हैं साहब, लटकाना भी कम है, ले जाए इसे, ले जाए, मिलनी चाहिए इसे सजा, मिलनी चाहिए। अबू सऊद साहब, कसूर के लिए माजरत, आपसे इस तरह मिलना नहीं चाहता था मैं। खुश हो जाओ अपने कारनामे पर, तुम्हें कितनी मर्तबा नसीहत की मैंने, आका ने भी रहम करके माफ कर दिया था तुम्हें, लेकिन तुमने हमारी बात नहीं सुनी, लोगों के सामने शर्मिंदा कर दिया। हर भेड़ को टांगों के जरिए लटकाया जाता है, अपनी हर चीज का खुद जिम्मेदार हो। जब मैं शर्मिंदा नहीं हूं तो किसी और को भी शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं। या सब्र, बेवकूफ और जाहिल होते तो मुझे हर किस दुख नहीं होता। कैसे ये गलती कर सकते हो तुम, हाँ? क्या है तुम्हारे जहन को खराब करने वाली चीज, शराब है या फ्यून है, क्या चीज है? मैं अल्लाह की नेमतों में से अच्छे बुरे का ऐसा कोई फर्क नहीं रखता, सब कबूल करता हूं, क्योंकि इंसान के जहन को यह सब नहीं, तासुब खराब करता है। ये बातें करते हुए तुम्हें शर्म नहीं आ रही? इस्लाम और ईमान की शरायत को कबूल करके उन पर अमल करना तासुब है क्या है गाफिल? तुम्हारे ये अल्फाज, ये लफ्ज नाउज़ बिल्लाह कुफ्र है। माफी मांगकर सही रास्ते पर नहीं चले तो तुम्हें मैं भी नहीं बचा सकता। मैं वैसे भी हक के रास्ते पर चल रहा हूं अबू सऊद साहब, हक का साथ दे रहा हूं। मुझे तो नसीहत कर रहे हैं, लेकिन ये नहीं देख रहे बिल्कुल कि मुझे आपकी इन नसीहतों की हरगिज जरूरत नहीं है। मुझे मौत से ना डराएं आप, मौत मेरे लिए फजूल धमकी है, मैं तो खुद अपने खून का प्यासा हूं। मेरी मोहब्बत इतनी अजीम है कि मैं मरने के लिए भी तैयार हूं, क्योंकि मौत भी जिंदगी है मेरे लिए। मैं तुम्हारे लिए नहीं, तुम्हारी अहले खाना के लिए अफसरदा हूं। अल्लाह ने अच्छा किया तुम्हारे बाबा को इस दुनिया से उठा लिया ताकि तुम्हारी इस रुसवाई के शाहिद ना हो सके। कोई भी बाप अपनी औलाद मुंतखब नहीं कर सकता उस्ताद चलेबी, और ना ही कोई औलाद अपना बाप। ये मत भूलें कि आपके मोहतरम बाबा मरहूम हजरत मोहिउद्दीन साहब भी हमारे ही रास्ते पर चलने वाले एक मोतबर शहीद थे। मेरे मरहूम बाबा एक शहीद थे, ये दुरुस्त है, लेकिन मरहूम को रहमत की छतरी कहा जाता था। हाजी बहराम वली और शमसुद्दीन के रास्तों पर चलते थे, तुम्हारे रास्ते को कभी नहीं अपनाया। अपनी सारी उम्र शरीयत के अहकामात और फैसलों पर अमल करते हुए गुजार कर अल्लाह की खुशनूदी हासिल करने की कोशिश की। कतन कतन तुम्हारी तरह हिस्यानी सोच के मालिक नहीं थे वो। तुम ठहरो, शहजादे। खुश आमदीद वालिदा। कितने रोज से मेरी आंखों में नींद नहीं, रुस्तम किसी तौर भी मेहरमा के लायक नहीं, आका ने किस तरह इसकी इजाजत दे दी? हम भी यही गुफ्तगू कर रहे थे
मैं उसे आका के कुर्ब से दूर धकेलने के लिए कोशा था, मगर वो और ज्यादा करीब आ गया। अकल से बालातर है ये बात, जरूर महरमा सुल्तान को मजबूर किया होगा। ऐसा ही है ना मलिका? हुरम सुल्तान ने वापस आते ही पहला वार कर दिया। लुत्फो पाशा के वजीर आजम बनने पर उनका ऐसा रद्देमल यकीनी था। रुस्तम जैसे मलून को उसकी औकात याद दिलाने की जरूरत है शहजादे, और ये सिर्फ तुम ही कर सकते हो। मगर आका अपना फैसला सुना चुकी, अब मैं क्या कर सकता हूँ? ये रिश्ता किसी तौर भी मुनासिब रिश्ता नहीं है। हुरम का रुस्तम पाशा को ताकतवर बनाने और उसका मुस्तकबिल मजबूत करने का एक ही मकसद है, तुम से जान छुड़ाना। अगर उन्हें हम आज नहीं रोक पाए तो देर हो जाएगी। अगर आप कहें तो रुस्तम पाशा को उसे खत्म करना होगा। उससे जान छुड़ाने के अलावा कोई रास्ता नहीं। मोहतरमा शाहूबान सुल्तान, पहले आपको सलाम। आपकी आफियत से होने की उम्मीद रखती हूँ। आपके अरसाल करदा मकतूब से पाए तख्त में चलने वाली अखबस्ता हवाओं की खबर मिली। आपके शौहर लुत्फ पाशा को नसीब होने वाले मकाम के बायस मुझे जितनी खुशी हुई थी उतनी ही इस रिश्ते की खबर से तकलीफ पहुंची है। यही मैं आपको बताना चाहती हूँ। आ जाओ। रुस्तम पाशा का आका के लिए मुनासिब दामाद ना होने का सबब हम सब पर आश्कार होना चाहिए। हुक्म सादर होने के बाद हम इस फैसले पर बहस नहीं कर सकते, लेकिन इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि हम इस फैसले के नतीजे पर भी गौर नहीं कर सकते। हमारी पेश कीमत मलिका इस रिश्ते को रुकवाने के हवाले से हमारी हम ख्याल है, इसमें कोई शक नहीं है। हाँ बताएं, आपकी क्या राय है इस मुतालिक? कसम से शहजादी, आखिर इस खेल की क्या जरूरत है? रुस्तम जिस दरबार का हिस्सा बनेगा उस दरबार का निगरान तो मैं खुद हूं। अल्लाह ने चाहा तो इस मुसीबत को टालने में कामयाब हो जाएंगे। ये काम किस्मत पर नहीं छोड़ा जा सकता पाशा, ये निकाह कतई नहीं होगा। मेरे ख्याल में माहिदौरा की राय मोतबर है, हमें फौरन इसकी तदबीर करनी चाहिए। इस बारे में तुम क्या कहती हो गुलफाम? बरसों पहले खजीना सुल्तान के साथ जो कुछ भी हुआ उसे याद रखें, ये मामला रुकने वाला नहीं है शहजादी। मैं भी यही समझती हूँ। ये मामला तवक्को से ज्यादा आसानी से हल हो जाएगा। माहिद दौरा को एक मकतूब लिखकर उन्हें मुबारकबाद देनी चाहिए, क्योंकि पिसर की जिंदगी की खतरे की बात आई तो उनके जहन ने भी काम करना शुरू कर दिया। मस्जिद से मुंसलिक इमारत की तामीर तेजी से जारी है मलिका, कसम से मुझे देखकर हैरत हुई, क्योंकि मेमार सिनान आगा पत्थरों की तंसीब अपने हाथों से कर रहे हैं। काम ऐसे ही जारी रहा तो वो उसे वक्त से पहले मुकम्मल कर देंगे इंशाल्लाह। सिनान आगा को खबर भेजो, अगर मेरी दुख्तर की शादी से पहले तामीर मुकम्मल कर ली तो उनकी जो भी ख्वाहिश होगी पूरी की जाएगी। आपका जो हुक्म मलिका। आओ मेहरमा, मेरे पास आओ। इतनी मुरझाई हुई क्यों हो? वालिदा माजरत, माफ कीजिएगा मेरी गुस्ताखी को, रहम करें मुझ पर, मैं रुस्तम पाशा से शादी नहीं कर सकूंगी। आ
काका को मेरी आमद की खबर दो फौरन, बहुत अहम मसला है। मेहरमा, मेरी चांद जैसी बेटी, जब तुम बहुत छोटी थी मैंने तुमसे एक बात कही थी, याद है तुम्हें? तुम एक शहजादी पैदा हुई हो, ये बात अपने सहन से ना निकालना कभी। तुम्हें मुझसे भी ज्यादा ताकतवर बनना है, क्योंकि तुम मेरी तरह ही गुलाम नहीं। जो मैं ना कर सकी कभी वो तुम्हें करना है मेहरमा। अभी तो तुम रंजीदा हो और परेशान भी, लेकिन सब ठीक हो जाएगा। वक्त कभी भी एक जैसा नहीं रहता मेहरमा, और मेरा यकीन रखो कि तुम खुश रहोगी। वालिदा, रोना बंद करो मेहरमा, अश्क बहाना छोड़ दो। इस रिश्ते का मकसद तुम्हें कई बार पहले भी समझा चुकी हूं मैं, असल मसला तुम्हारे भाइयों के मुस्तकबिल का है। एक छोटी सी बच्ची की तरह सोचना छोड़ दो मेहरमा। मैंने कहा तुम्हारी शादी होगी तो करनी होगी तुम्हें। ये मुझसे और तुम्हारे भाइयों से तुम्हारी वफादारी का सबूत होगा मेहरमा। और याद रखोगे, वफादारी हर चीज से ज्यादा अहम होती है, मोहब्बत से भी ज्यादा। आओ। आका, खुशामदीद लुत्फ पाशा। मेहरबा सुल्तान के लिए शादी का तोहफा है ये, जैसे सोच रहा हूं वैसे बना सकूं तो क्या खूब होगा। शादी तक मुकम्मल करना नसीब होगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह का आप जो भी बनाएंगे मुझे उम्मीद है वो बहुत खूबसूरत होगा। अहम मसला कहा था तुमने। वल्लाह मैं आपसे कैसे कहूं आका, बदमजगी की खबर सुनाकर आपको आजरदा नहीं करना चाहता। हरपुत के सूबेदार से मुझे खबर मिली है, रुस्तम पाशा के मुतालिक एक अफवाह सुनी है जो कि इंतहाई अफसोसनाक है। उनके कहने के मुताबिक रुस्तम पाशा एक मोहलिक बीमारी की जद में आ चुके हैं। तुम ये क्या कह रहे हो पाशा, कैसी बीमारी है वो? सुनने में आया है कि उन्हें जजाम है आका, जजाम। पाशा, तुम अब तक यहां मौजूद हो? तुम्हें तो आजाद कर दिया था मैंने। आपकी वापसी का इंतजार कर रही थी मैं। तुम्हारी तमाम जरूरियात पूरी कर दी थी, तुम्हें मेहर भी अदा कर दिया गया है। वैसे तुमने अपनी तिजोरी लबालब भर ली होगी, क्यों? मुझसे जो चुराया था वो ही काफी होगा। मैं क्या करूंगी पाशा, कहां जाऊंगी मैं तन्हा? शाह सुल्तान के पास क्यों नहीं चली जाती तुम? अपने वफादार खिदमतगारों को वो लावारिस नहीं छोड़ेंगी। तुम नहीं जानते कि शादी के बाद क्या होगा। मेहरमा सुल्तान तुम्हारा चेहरा भी नहीं देखेंगी, क्योंकि उनके दिल में मालकूचू बसता है, वो सिर्फ उसे ही चाहती है। ये कैसा रहेगा मलिका? रंग बहुत खूबसूरत है लेकिन ये कपड़ा कुछ मुनासिब नहीं, क्योंकि शादी सर्दियों में रखी है तो इसी लिहाज से सोचना है। ये आपकी पसंद के मुताबिक है मलिका,
और महरमा सुल्तान पर भी बहुत खूबसूरत दिखाई देगा। बादब सुल्तान सुलेमान खान तशरीफ ला रहे हैं। हफीफा खातून, मैं हुरम सुल्तान के साथ तखलिया चाहता हूं। खुश आमदीद सुलेमान, मेहरमा की शादी के लिए उरूसी मलबूसात मुंतखब कर रही थी मैं। खबरें अच्छी नहीं हुरम। रुस्तम की बीमारी के मुतालिक सुना, जज़ाम जैसी मोहलिक बीमारी का शिकार है वो। तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई इस तरह मुझसे बात करने की खातून? हकीकत यही है बादशाह, कुछ भी कर लो इसे बदल नहीं सकते। शहजादी तुम्हें नहीं चाहती, वो किसी और पर फिदा है। पाशा, रुक जाए पाशा, अजीज आगा, छोड़ दे पाशा, पाशा, पाशा। ले जाओ इसे मेरे सामने से। निगार खातून का क्या बनेगा पाशा? खामोश। कफा पर आप कैसे भरोसा कर सकते हैं सुलेमान? क्या मालूम पाशा बीमार ही ना हो? जहां आग नहीं होती वहां से धुआं नहीं उठता हुरम। हारपुत के सूबेदार ने मालूमात भेजी है, सूरत हाल यही होगी। फिर रुस्तम पाशा के जितने चाहने वाले हैं उतने ही ज्यादा मुखालिफ भी हैं उनके। मुझे ऐसा लगता है कि सिर्फ ये शादी रुकवाने के लिए अफवाह फैलाई गई है। हमारे लिए अहमियत मेहरमा की है हुरम। ऐसी बातें सुनने के बावजूद तुम कैसे इत्मीनान से रह सकती हो? मैं सिर्फ इतना चाहती हूँ कि हर तरफ गौर करना बेहतर होगा, और वैसे भी अगर कोई ऐसी बीमारी है तो फिर इस शादी का होना बिल्कुल ही नामुमकिन होगा। शहजादी, उस्मान, हुरजा, मेरे पास आओ। बच्चों को इनके कमरे में ले जाओ। मुझे उम्मीद है खैरियत होगी शहजादी, अनजाने में क्या कोई गुस्ताखी हुई मुझसे? याद रहे इन बच्चों का एक वालिद था हुजरत पाशा, वो अब इस दुनिया में नहीं, मगर फिर भी कतन आप खुद को उनकी जगह पर लाने की कोशिश मत कीजिए। ये जगह कोई जिंदान नहीं है शहजादी, और ना ही मैं कोई जिंदान का दरबान। अपने महल में आपके बच्चों को पुरसुकून और खुश रखने के लिए मेरे बस में जो कुछ भी है वो मैं करने की कोशिश कर रहा हूं। आपको पहली बार देखने से अब तक प्यार भरे एक लफ्ज और मोहब्बत भरी नजर के सिवा मैंने कुछ नहीं चाहा। अगर आपको मेरी इस बात से भी शिकायत है तो ये मेरी बदनसीबी है। आखिरकार दुश्मन हरकत में आ ही कैसे बुलाखा, मतलब कि वो इसी बायस खामोश थे अब तक। माजरत चाहता हूँ मलिका, लेकिन अगर ये बात सच है तो शायद पाशा हकीकत में ही बीमार न हो। अपने मुंह से अच्छी बात निकालो सुम्बुलाखा, अगर ऐसा होता तो सबसे पहले मुझे खबर होती। मेरा नहीं ख्याल मलिका, क्योंकि पाशा अगर बीमार है तो उसे जाहिर कभी नहीं करेंगे।
मलिका। हाँ कहो, क्या हुआ फारिया खातून? शाह सुल्तान कुछ देर पहले आई हैं, ख्वाबगाह की जानिब देखा उन्हें। जैसा कि मेरा अंदाजा था, ये सब किसी को मालूम नहीं होगा सुम्बलाका, खास तौर पर मेहरमा को। मलिका, हाय अल्लाह, कहां से आ गई ये बीमारी? और अब जबकि शादी सर पर है, जो साम निहायत मोहलिक बीमारी है, उसे अल्लाह शिफा दे। आमीन आमीन। लेकिन आज तक इसे कोई बच नहीं सका। इसमें मरना बहुत तकलीफ दे होता है, इंसान अंदर से खत्म हो जाता है। मेहरमा कैसी है? अभी उसे खबर नहीं। आका, उसे सबसे पहले मालूम होना चाहिए, क्योंकि इस सूरत हाल में शादी का होना मुमकिन नहीं है। क्यों है ना? क्यों उदास हैं आप? अम्मी ने डांटा है क्या आपको? नहीं शहजादे, चलो अपने कमरे में जाओ, तुम वालिदा परेशान होंगी। शहजादी, मुझे सुनकर बहुत अफसोस हुआ। अल्लाह शिफा देगा इंशाल्लाह। क्या कह रही गुलफाम खातून, कैसी शिफा, कौन बीमार है? मास्टर, मुझे लगा कि आपको खबर होगी। सलीम और मेहमत तो ठीक है ना? शुक्र है शहजादे, बिल्कुल ठीक हैं। लेकिन रुस्तम पाशा की हालत बुरी है, सब बता रहे हैं कि उन्हें जुजाम हो गया है। जुजाम हो गया है, लोग यही कह रहे हैं। इस सूरत हाल में शादी मंसूख कर दी जाएगी। अल्लाह आपको सब्र दे शहजादी। आओ। मेरे आका हुरम सुल्तान तशरीफ लाई हैं। आने दो उसे। मेरे आका शहजादी, आप भी यहां मौजूद हैं। जैसे ही खबर मौसूल हुई मैं आ गई, बहुत अफसोस हुआ। शुक्रिया शहजादी, लेकिन ये तो महज एक अफवाह ही है, कम से कम मुझे यही उम्मीद है। ऐसा ही होगा, मुझे भी उम्मीद है, लेकिन इस तरह की बात कहना ही काफी है। इस खानदान की आंखों के नूर मेहरमा को जानबूझकर आग में नहीं झोंक सकते। शाह सुल्तान हक पर है हुरम, शादी की तैयारियां रुकवा दो। लुत्फ़ पाशा एक दो हफ्तों में यकीनी मालूमात फराम करेंगे, तब तक हमें इंतजार करना होगा। आप जैसे मुनासिब समझे मेरे आका, लेकिन ऐसी सूरत हाल में हमें क्या कोई इकदाम करने की जरूरत नहीं है मेरे आका? क्या कहना चाहती हो? खुसूसी हकीम मोशे हामून को रुस्तम पाशा के मुआयने के लिए भेजा जाए। अगर वाकई कोई ऐसी बीमारी है तो वो खुद इसकी तस्दीक करेंगे। इस तरह हम सबको भी इत्मीनान हो जाएगा। इस बीमारी को खूब जानती हूं, ये फौरन जाहिर नहीं होती, अंदर ही अंदर घुला देती है इंसान को। यह हमारी समाज तक जब पहुंच चुकी है तो मतलब ये बीमारी काफी बढ़ गई होगी अब तक, क्यों है ना? फिर भी आप ही सबसे मुनासिब समझते हैं मेरे आका। आ जाओ।
लुत्फ पाशा आ गए हैं क्या? आ गए हैं शहजादी, अपने कमरे में हैं। किसी और चीज की जरूरत तो नहीं पाशा? शहजादी, मुलाकात कैसी रही आपकी? आका ने आपसे क्या फरमाया? हुरम की चाल कामयाब हो गई। मौशे साहब को दयारे बाकर रुस्तम के मुआयने के लिए भेज दिया जाएगा। उनकी जानिब से मालूमात का इंतजार रहेगा। वो बीमार नहीं है, मुआयने से जाहिर हो जाएगा। अब आप क्या करेंगी शहजादी? मंसूबा बंदी कर ली है पाशा, फिक्र ना करें। एक चीज है मेरे जहन में। आप कौन सा लिबास पहनना पसंद फरमाएंगी शहजादी? फौरन तैयार करो। आप खाना कहां तनावल फरमाएंगी शहजादी? उचलत नहीं, बाद में खा लूंगी। शहजादी, तुम जाओ। शहजादी, बाली साहब अब भी सिनियोरा सिल्विया से मुलाकात कर रहे हैं। दोनों ने कल शब एक ही मकाम पर गुजारी। क्यों मुस्कुरा रही हो तुम? अपनी हालत में मुस्कुरा रही हूँ। अगर उस रोज आपको अपने चचा के घर नहीं देखती तो इस वक्त बेनेडिक्ट में बाबा की तरफ से तोहफे में दिए गए महल में होती। सिनियोरा, आप कहीं इस मामूली घर में परेशान तो नहीं हो गई? हरगिज़ नहीं, आपके हमरा हर जगह जन्नत है मेरे लिए। आपको कोर्फो में पहली बार देखते ही महसूस कर लिया था कि दोबारा जरूर मुलाकात होगी, ये मैं जानती थी। उस औरत का क्या होगा? मुझे डर लग रहा है, अगर मुझे नुकसान पहुंचा दिया तो। आप अपने चचा के पास जाइए और जब तक मैं खबर ना भेजूं हरगिज बाहर मत निकले। कौन थी वो औरत? लगता है बहुत मालदार है और आप पर आशिक भी। काफी महारत हो गई है तुम्हें खेल में। जहांगीर के साथ खेलता हूं मैं। बहुत कम उम्र है लेकिन इस खेल में उसका सानी कोई नहीं। पिछले दिनों सलीम को मात दे दी। क्या वाकई? उसका बहुत ख्याल रखो मेहमत। जो भी सीखना चाहे उसे सिखाओ, वो कोई भी कमी या माजूरी महसूस ना करे। आप इत्मीनान रखिए। आका, कहो। मालूम है मैं दो बार सफर में शामिल हुआ। मेरा ख्याल है कि रियासत संभालने के लिए मैं काफी तजुर्बा हासिल कर चुका हूँ। बिल्कुल कर चुके हो। महरमा की शादी के बाद मैं तुम्हें रवाना करने का सोच रहा हूँ। वादब, महरमा सुल्तान तशरीफ ला रही हैं। आका। खुशामदीद महरमा। आका, रुस्तम पाशा के बारे में खबर सुनी है मैंने। घबराओ नहीं, सच्चाई का अब तक मालूम नहीं हो सका। दियारे बाकर हकीम को भेज दिया है, सूरत हाल की तहकीक करके मुझे आगाह करेगा। क्या हो गया पाशा को?
मौशे साहब किस वक्त निकलेंगे सफर के लिए? कोई मालूमात नहीं है शहजादी, लेकिन मालूम कर लूंगा। खातून, ये क्या कर रही हो तुम? या रब इन्नल्लाह मा साबरीन। पाशा माजरत, मैं भी साफ कर देती हूँ। ओहो हटो खातून, जाओ यहाँ से। तुम कैसे काम कर रही हो? आगा पाशा, मात्र माजरत चाहती हूँ शहजादी। जल्द इस खातून को पुराने महल भिजवा दो, कतन इसे अपनी खिदमत में नहीं चाहता मैं। ले जाओ, चलो। तौबा तौबा। खैरियत तो है पाशा, इतना गुस्सा किस लिए? क्यों इतने बरहम हो रहे हैं? एक बार नहीं, दो बार नहीं, ये कई बार लापरवाही दिखा चुकी है, अब कितना बर्दाश्त करूं? तौबा, तौबा। रुस्तम के मसले की वजह से काफी परेशान है लगता है। आका, मालकोचो मेरे मुंतजर होंगे, इजाजत हो तो हम घुड़सवारी के लिए जाएंगे। कुछ देर पहले आपका पूछने के लिए उनके पास गई थी, लेकिन वो महल में नहीं थे। वैसे भी आजकल बहुत कम नजर आते हैं वो, लगता है जो कुछ कहा जा रहा है वो सच है। क्या कहा जा रहा है उसके बारे में? अस्मा खान बता रही थी, बाली साहब सिल्विया नाम की खातून से मुलाकात करते हैं। कौन है वो खातून? बेनेडे के सफीर सिनियो टोमासो की भतीजी। मलिका, कसम से मैंने कुछ नहीं किया, अचानक बरसने लगे मुझ पर, समझ भी नहीं आया क्यों निकाल दिया। अपना काम ठीक तरह कर रही थी तुम? जी बिल्कुल मलिका, मैं आपके हुक्म के मुताबिक हर तरह की कोशिश कर रही थी मलिका। अगर ऐसा ही है तो तुम्हें क्यों पुराने महल भेज दिया गया? शाह सुल्तान की वजह से शायद, वो समझ जाएगी या मैं उन्हें बता दूंगी, इसीलिए डर गए शायद, मालूम नहीं मलिका। फिकर ना करो खातून, तुम पुराने महल जाओ, तुम्हारा ख्याल रखा जाएगा वहां पर। मलिका, ये तो बुरा हुआ, अब क्या करेंगी? इतना मेरे लिए काफी है संबल, खातून को निकालने से भी हमारा काम बन जाएगा। मेरे आका, बेलाखिर तुम आ गए मालकोचो, तुम्हारा जब भी पूछो तुम नहीं होते। माजरा चाहता हूं आका, कुछ जरूरी काम थे शहर में। बेनेडिक के सफीर की भतीजी से मुलाकात करना क्या तुम्हारा काम है? आका वजाहत करूं, मैं ऐसा कोई ताल्लुक बर्दाश्त नहीं कर सकता, तुम ये बात जानते हो। याद रखो, तुम जहां भी जाओगे मेरे मुकर्रब खास की हैसियत से मेरी नुमाइंदगी करोगे। वैनेदिक वाले अपने मफाद के लिए हर रास्ता इख्तियार करेंगे। इस ताल्लुक का फौरन खात्मा चाहता हूं। जो हुक्म मेरे आका। शहजादी, रुस्तम पाशा के लिए अफसोस का इजहार तो नहीं करेंगे आप, है ना? मालूम हो चुका है, उनके लिए अल्लाह से शिफा की दुआ करता हूं। आमीन आमीन। इजाजत दीजिए। सिल्विया खातून को मेरा सलाम कहिएगा, उनका सफर अच्छा गुजरे दुआ करती हूँ। पीर अली के फर्जंद इस्माइल शेख माशूकी पर कुफ्र करके मोमिनों को इस्लाम से दूर करने के लिए वाज देने का और लोगों को शैतानी कामों की तरफ रागिब करने की दावत देने का मकसद और उन्हें अपना मुरीद बनाने का इल्जाम है। इस्माइल शेख माशूकी,
क्या कहोगे इस बारे में? इस दुनिया में सबसे बड़ा जुर्म हक बात करना है, दुरुस्त रास्ते को गुमराह कुन बताना है। कायनात की हकीकत जो भी है वही कहता हूं, दुरुस्त बात के सिवा मैं कुछ भी नहीं कहता। खामोश खामोश रहे सब, सब लोग सुन लें। आप जैनल साहब ये बताइए, शेख माशूकी को वाज करते सुना आपने? जो कुछ कहा गया क्या आप उसकी गवाही देते हैं? देता हूं गाजी साहब, मैंने अक्सर इनका वाज सुना है। ये जो कुछ कहते हैं बताओ जरा। इंसान कदीम है इनके मुताबिक, इंसान के लिए कोई चीज ममनू नहीं। हर इंसान नाउजुबिल्ला कहने से पहले माजरा चाहता हूं, अल्लाह का नाफरमा बरदार है। अच्छा आप उमर साहब इनकी बातों की गवाही देते हैं क्या आप? जी बिल्कुल काजी साहब, मौत कुछ नहीं होती, रूह एक जिस्म से निकलकर दूसरे जिस्म में दाखिल हो जाती है। आ जाओ। शहजादी आपके हुक्म के मुताबिक मोशे साहब तशरीफ लाए हैं। उन्हें आने दो। शहजादी खुश आमदीद मोशे साहब। मैंने सुना है कि अहम जिम्मेदारी निभाने तैयारे पाकर जा रहे हैं आप, किस वक्त रवाना होंगे आप? किस्मत में हुआ तो आज रवाना हो जाऊंगा शहजादी। आला, रुस्तम पाशा बीमार है इसमें कोई शक नहीं, लेकिन वो इसे छुपाने के लिए हर तरह की कोशिश करेगा, इस वजह से तदबीर कर लीजिएगा। आप इत्मीनान रखिए शहजादी। कैसे इत्मीनान रखूं मैं, मसला मेरी भतीजी के मुस्तकबिल का है, अगर पाशा को जुसाम नहीं है तो आप उसको साबित करने पर मजबूर हैं। इसको साबित करना मुश्किल है शहजादी, क्योंकि अब तक जितनी तहकीकात की है जुसाम ऐसे फौरन कभी जाहिर नहीं होता। मैं भी उसी वजह से कह रही हूँ आपसे, अगर साबित किए बगैर पाशा के सेहतमंद होने का बता दिया तो अपने गलत फैसले की सजा आपको अपनी जान देकर चुकानी होगी। शेख माशूकी तुम्हारा ही नाम है? नवाजिश है। तुम्हारी जात पर बेदीन होने का इल्जाम है, ऐनी शाहिदीन के मुताबिक सब मखलूक है, शरीयत में हराम चीजों को तुम हलाल कहते हो, लूट मार और जिना भी हलाल है, कब्र का अजाब और हिसाब नहीं होगा, रूह एक जिस्म से निकलकर दूसरे जिस्म में चली जाती है, इसके अलावा जो कुछ भी खाओ पियो लेटो सो ये सब इबादत है। मेरे बाबा कुतुब और मैं वली हूं। इसके अलावा भी तुमने बहुत सी कुफर की बातें लोगों के दरमियान की हैं। आठ अफराद ने तुम्हारी इन बेहुदा बातों के खिलाफ गवाही दी है। इन सब बातों के बाद क्या कहोगे तुम? आप लोग मेरा जाहिर देख रहे हैं, आप मेरा बातिन नहीं देख रहे। ए आदम, रोजा ज़कात और हज फर्ज होने के बावजूद मर्जी पर हैं। हर मोमिन के लिए साल में दो बार ईद की नमाज है और उन दो नमाजों के तमाम सजदे भी हमारे लिए हैं। दूसरी तमाम इबादात भी मर्जी पर मुनहसिर हैं। उन्हें मसरूफ रखने के लिए और एक दूसरे से उलझने से रोकने के लिए हैं। इसका क्या मतलब? तुम अल्लाह ताला के हुक्म से और उसके दिए हुए अहकामात से इनकार करते हुए मोमिनों को उनकी इबादात से दूर करना चाहते हो? मेरी तमाम बातें अवाम के लिए हैं। नमाज दीन का सुतून है, ईमान का तवाजुन है। कुरान करीम की बहुत सी आयतों में नमाज की अहमियत का इशारा किया गया है कि नमाज पढ़ने वाले दूसरों से बेहतर हैं। लेकिन क्या इस हक बात से इनकार करते हो तुम? कुरान की जाहिरी तशरी कर रहे हैं, मैं बातनी और अंदरूनी तशरी कर रहा हूं। उसे देखने के लिए दानाई और जानने के लिए इल्म की जरूरत है।
اے گمراہ انسان، جسے تم علم اور دانائی کہہ رہے ہو، وہ دراصل کسی بھی طرح ہرگز ہرگز علم اور دانائی نہیں ہے۔ مومنوں کے کردار کو ختم کرنا چاہتے ہو کیا تم؟ کیا ہم سب مٹی سے نہیں بنائے گئے؟ گناہ کہتے ہیں جسے، وہ ایک مٹی سے دوسری مٹی کا ملاپ ہے، اس میں کیا حرج ہے؟ یہ تو عشق کی لذت ہے۔ انسان تولید سے پیدا ہوتا ہے، ایک عورت کے قریب ہو کر پیدا ہونے والے کو اللہ کا آدمی کہتے ہو؟ میری سب باتیں ظاہر میں فضول لگتی ہیں، لیکن میری باتیں حکمت اور دانائی سے معمور ہیں۔ صاحبو، اسماعیل اب تک کفر پر بزد ہے، اس کا بے دین ہونا آشکار ہے۔ کفر کرنے کے جرم میں سے قتل کرنے کا حکم دیتا ہوں۔ میرا بھی یہی فیصلہ ہے۔ فیصلہ کرنا مشکل ہے، اس کے والد پیر علی بہت محترم شخصیت تھے۔ اسماعیل اپنی جوانی کی وجہ سے جہالت میں کی گئی غلطیوں کی وجہ سے یہاں ہے۔ اسے اس کے ملک واپسی کا حکم دیا گیا تھا، لیکن اس نے عمل نہیں کیا۔ گواہوں کے بیانات اور اس کی باتوں کے مطابق اس ملحد اور صندیق کو واجب القتل قرار دیتا ہوں۔ شیخ الاسلام ہونے کی حیثیت سے اسماعیل اور دین سے دور ہونے والے ان 12 مریدوں کو جنہوں نے کفر پھیلایا، انہیں قتل کرنے کا فتویٰ دے رہا ہوں۔ پیر علی کے بیٹے اسماعیل معشوقی اور اس کے مریدوں کو ان کے اوپر تمام الزامات ثابت ہونے پر انہیں مجرم قرار دیتا ہوں، اور تمام مریدوں کے ساتھ کھلے میدان میں ان کے سرعام سر قلم کر کے انہیں موت کی سزا کا حکم دیتا ہوں۔ خادم سلمان پاشا کو وزیر اول کے طور پہ سر، قفس سے پرندے کی رہائی کی طرح ہے، قفس ٹوٹ جائے گا، پرندے کو آزادی مل جائے گی۔ یہ موت ہماری آزادی ہے۔ جسے دنیا کہتے ہیں وہ زندان ٹوٹنے والا ہے۔ ہم محبت کے مسافر ہیں، ظلم کرنے والے فراموش کر دیے جائیں گے، صرف ہمیں یاد رکھا جائے گا۔ کفر کے خیالات پر قائم رہ کر جوان عمری میں برے انجام کو پہنچا۔ جاہل کو سزا دینے کے باوجود اس کی جہالت نہیں گئی۔ اس کے والد پیر علی کے احترام کی وجہ سے جو اس کے ساتھ نرمی برتی گئی، غافل نے اسے بھی اہمیت نہیں دی۔ اس غافل کی آواز کو سن کر جو لوگ گمراہ ہو چکے ہیں، انہیں بھی عبرت ہو گئی ہوگی، مجھے امید ہے۔
हुरम। शहजादी, रुस्तम की बीमारी से तुम्हें बहुत अफसोस हुआ मैंने सुना है। चाहो तो मुलाकात के लिए चली जाओ, आखिर वो तुम्हारा मुस्तकबिल का दामाद है। जरूरत नहीं है शहजादी, क्योंकि वो अनकरीब यहाँ आएंगे। मालूम ही है ये बीमारी का झूठ मेरे दुश्मनों की आखिरी चाल है। तुम ये सब कहने के लिए आई हो क्या? आज मैं पुराने महल गई थी, वहां मेरे पास एक खातून आई और उसके मुताबिक वो आपकी खिदमतगार थी, हसीना खातून। उसके कहने के मुताबिक लुत्फो पाशा ने उसे निकाल दिया है, मुझसे मदद मांग रही थी वो। क्या कह रही हो हुरम? पहले तो मैंने एतबार नहीं किया, लेकिन उसने ऐसी बातें बताई जो आपके इल्म में लाना चाहती थी। उसके कहने के मुताबिक खातून, माजरत चाहती हूं ये कहने पर, लुत्फो पाशा से उस खातून के ताल्लुकात थे। Birkaç gün seni göremem sanıyordum. Özledin mi beni yoksa? आप वेनेडिक वापस कब जाएंगी सिल्विया? कहीं आप मुझे भेजना तो नहीं चाहते? इस्तांबुल में रहना ठीक नहीं है, आपको फौरन अपने मुल्क जाना होगा। अचानक क्या जरूरत पेश आ गई? आपने तो हमेशा मेरे साथ रहने का वादा किया था। हाँ, आपने तो ये कहा था मुझसे। ये आपने कहा था, मैंने ऐसा कोई वादा नहीं किया। यह हमारी आखिरी शब है, अब दोबारा मुलाकात नहीं होगी, पहले ही जहाज से अपने मुल्क चली जाइए। लेकिन क्यों, ऐसा क्या हो गया? उस औरत की वजह से ना, मुझे धमकी दी थी उसने, अगर मैं नहीं गई तो आपको नुकसान पहुंच सकता है ये कहा था। मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंच सकता। आपको नुकसान पहुंचे मैं ये नहीं चाहता। कौन जाने, शायद एक दिन हम दोबारा कहीं मिलें, लेकिन इस्तांबुल में नहीं खातून, खास तौर पर मेरे इस मनसे पर होते हुए नहीं। मालकोचो, तुम जो चाहो करने को तैयार हूँ, मुसलमान हो जाऊंगी, तुमसे शादी करूंगी। वेनेडिक चली जाओ सिल्विया, जाओ। बेचारी कनीज को अपने घिनौने खेल में अलायकार मत बनाओ हुरम। अगर ऐसा है तो लुत्फो पाशा से पूछिए ना इस बारे में, एक औरत तो समझ जाती है ना, खास तौर पर आप जैसी समझदार। काफी अरसे से हमारे दरमियान निफाक डालने की कोशिश कर रही हो तो मैं जानती हूँ, जब कामयाब नहीं हो सकी तो तुमने ये रास्ता अख्तियार कर लिया। शहजादी, जो हकीकत थी मैंने बता दी आपको, यकीन करना ना करना ये तो आप पर मुनहसर है ना। मैं इजाजत चाहती हूँ शहजादी। मलिका मरजान आगा, लगता है कि हरम के सब मामलात की उनको खबर देने आए हो। मैं शहजादी से उनकी जरूरियात के मुताबिक। हरगिज़ अपनी शहजादी को अकेला मत छोड़ना, क्योंकि उन्हें तुम्हारी जरूरत होगी। मरजान आगा। मलिका, शहजादी, हुरम सुल्तान से मुलाकात हुई, अभी परेशान कर गई हैं लगता है। जहर अफशानी करके वो चली गई, उसके कहने के मुताबिक लुत्फ पाशा के उस कनीज हसीना के साथ खुफिया ताल्लुकात थे।
वजह से उसे पुराने महल भेज दिया। काफी अरसे से हमारे दरमियान निफाक डालना चाहती है, सिर्फ ये बात मैसर आ सके। शहजादी, उस कम नस्ल की बातें सुनो जरा, खुल कर कैसे दरोगोई कर रही है। वो इस बार दरोगोई नहीं कर रही है शहजादी, हुरम सुल्तान ने जो कहा दुरुस्त है। वो मरजान, तुम किस तरह कह सकते हो ऐसे? इसका कवाम मैं खुद हूं। उस रात जब मैं आपके पास आया था, हसीना खातून को पाशक के कमरे से निकलते हुए देखा था। माजरत, लेकिन उसकी हालत नामुनासिब थी। मैं उसी वक्त आपको बताना चाहता था, लेकिन आपको अजरदा नहीं करना चाहता था। शहजादी, बिलाखिर तुम्हारे चेहरे पर रौनक आ ही गई। रुस्तम पाशा की बीमारी की खबर मिली। मैं हर किस उनका बुरा नहीं चाहती, लेकिन शादी का मंसूख होना मेरे लिए किसी करिश्मे से कम नहीं है वालिदा। किसने बताया तुम्हें ये सब? ये अहम नहीं, हर कोई जानता है। अहम है क्योंकि जिसने भी बताया है ये सरासर मनघड़त है, और मुझे उम्मीद है कि तुमने यकीन नहीं किया होगा। मनघड़त है? गुलफाम खातून आई थी, उन्होंने बताया। मेहरमा, ये एक साजिश है, देख लो तुम इसे। हमारे दुश्मन इस शादी को रोकने के लिए हर तरह की कोशिशें कर रहे हैं, और हकीकत जो भी है जल्द सामने आ जाएगी। और अगर वो बीमार नहीं है तो फिर ये शादी होके रहेगी। पाशा मोहतरम, खुशामदी। पाशा, शहजादी यहाँ मौजूद हैं, आपकी मुंतजर हैं। मरजान आगा, कैसे आना हुआ आपका? मेरे साथ आओ खातून। शहजादी, मोशे साहब आए थे क्या यहां पर? हां बिल्कुल, उनसे बात हो गई। वो इस खानदान के बहुत पुराने और वफादार हकीम हैं। हकीकत में जो कुछ भी होगा वही बताएंगे। काश के खानदान आलिया के सब गुलाम ऐसे ही वफादार होते, लेकिन नहीं है। खैर होगी मुझे उम्मीद है शहजादी, लेकिन शब के इस पहर आप क्यों परेशान हैं? अगर दरबार से मेरी ताखीर से आमद के बायस हैं तो दरबार में बहुत काम थे, इस वजह से देर हो गई। दरबार से नहीं निकल सके,
या खातून की बाहों से। आखा, मैंने कुछ नहीं किया, छोड़ दो। आप क्या कह रही हैं शहजादी, मैं समझ नहीं सका। हरगिज नहीं, मेरी क्या मजाल कि मैं किसी खातून के साथ। हसीना खातून का कह रही हूं पाशा, ये कैसी जुर्रत है पाशा? आप कौन होते हैं मुझसे घिनौना खेल खेलने वाले? ऐसा नहीं है शहजादी, हरगिज धोखा नहीं दिया। उस खातून ने अगर आपसे कुछ कहा है तो झूठ कहा है बिल्कुल। वो मलून महल से निकालने की वजह से इल्जाम लगा रही है मुझ पर। खातून ने कुछ भी नहीं बताया और वैसे भी इसके बाद उसका कुछ कहना मुमकिन नहीं था। हुरम आई थी पाशा, उसने बताया है मुझे। पहले मैंने यकीन नहीं किया, मैं समझी वो निफाक डालने की कोशिश कर रही है, लेकिन मरजान ने खातून को नामुनासिब हालत में आपके कमरे से निकलते देखा था। क्या इस बात का इनकार करेंगे? शहजादी, वो खातून काफी दिनों से अपना दामन फैला रही थी। उस रात जब आपसे मेरा झगड़ा हुआ था तो शैतान ने मुझे बहका दिया, लेकिन अल्लाह शाहिद है कि उसके साथ मेरा नौजुबिल्ला किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं था। मैंने उसे कमरे से निकाल दिया था। यकीनन ऐसा ही हुआ होगा पाशा। इस रिसालत के जरिए मुझे भी शर्मिंदा कर दिया और वो भी हुरम के सामने। आप पर अफसोस है मुझे पाशा। माजरत, हर किस आगे मत पढ़ना। एक शहजादी को धोखा देने का अंजाम क्या होता है आप जानते हैं? आपसे इसी वक्त अलहदा हो सकती हूँ पाशा, 3 लफ्ज कहने की जरूरत भी नहीं होगी, और ना आपका यह मकाम रहेगा ना ही जिस्म। अहम यह है कि आप क्या चाहती हैं शहजादी मुझसे? आज तक आपने जो कुछ भी चाहा है वही करता रहा। जो कुछ भी हुआ है आपको सब है मालूम। मेरी जौजा होने के बावजूद आपने हमेशा लापरवाही से काम लिया और यह सब उसी बर्ताव का नतीजा है। इस रिसालत पर मेरे पांव पड़कर माफी मांगने के बजाय मुझ पर इल्जाम लगा रहे हैं आप। किसी भी गलतफहमी में बिल्कुल ना रहिए शहजादी। इस वाकये को तूल देकर दुश्मनों को हरगिज कोई मौका फराहम ना करें शहजादी, क्योंकि असल मसला जो है वो सिर्फ और सिर्फ इस सल्तनत की मफाद का है। तुम जिसे सल्तनत कहते हो वो मैं हूं पाशा। तुम भी दूसरे गुलामों की तरह मेरी खिदमत पर मामूर एक गुलाम हो। जो पीते हो, जो खाते हो, जो पहनते हो और जिस महल में रहते हो, ये सब मानो दौलत मकाम जो कुछ भी है, ये सब कुछ मैंने ही बख्शा है तुम्हें। ये हकीकत फरामोश ना करो पाशा। अगर ये फरामोश कर दिया तो फिर इस वक्त जो कुछ भी बख्शा है तुम्हें सब छीन लोगे वापस। कल हमारी रवानगी है खातून, बहुत दूर जाना होगा।
किसी चीज की कमी ना होने पाए। फिक्र ना करें, मैंने सब तैयार कर लिया है। आला, ओलिविया। अब तुम मेरी कालफर होगी, इसलिए तुम्हारा नाम तब्दील करने की जरूरत है। जैसे आपकी आरजू हो पाशा। सूफिया, मेरी प्यारी बहन सूफिया। मेरी एक हमशीरा थी, उसका नाम सूफिया था। मरहूमा वालिदा उसे रोजा पोलिश कहकर मुखातिब करती थी। गुलबहार है इसका मतलब। आज के बाद तुम्हारा नाम गुलबहार होगा। गुलबहार। गुलबहार। आओ। पाशा मोहतरम, आका के खुसूसी हकीम मोशे साहब तशरीफ लाए हैं। आने दो ने। पाशा मोहतरम। खैरियत तो है मोशे साहब, आपका कैसे आना हुआ दियारे बाकर में? हालियों जा रहा था पाशा, कुछ दवाओं के लिए जड़ी बूटियां लेने। मेरी समाज तक बाज बातें पहुंची तो मैं यहां आप जैसे बेशकीमत पाशा से मुलाकात के लिए चला आया। कैसी बातें हैं वो, उन्हें जानना चाहता हूं मैं। अल्लाह माफ करे, इन बातों में कितनी सच्चाई है मालूम नहीं, लेकिन मैंने आपकी बीमारी के मुतालिक सुना है। कैसी बीमारी मुशे साहब? मैं बीमार लग रहा हूं आपको, देख लीजिए मैं सही सलामत हूं। शुक्र है शुक्र है, लेकिन हर तरफ यह अफवाह फैली हुई है कि आपको जजा है पाशा। इन अफवाहों का मकसद साफ जाहिर है मोशे साहब, रास्ते से हटाना चाहते हैं मुझे। यकीनन ऐसा ही है, मुझे इजाजत दे तो आपका मुआयना करके मैं सबको ये साबित कर सकूं कि ये अफवाहें बिल्कुल झूठी हैं। माज़ल्ला, आका की समाज तक ये बात जा सकती है। शादी भी करीब है, कहीं कोई फितना खड़ा ना हो जाए। शाह सुल्तान को मेरी आमद की खबर दो फौरन। पाया तख्त से क्या खबरें लाए हैं मुशे साहब? आका, मलिका सब आफियत से होंगे मुझे उम्मीद है। सब ठीक है शुक्र है, वबा जैसी इल्लत से निजात मिलते ही सबने सुकून का साथ लिया है। वबा से तो जान छूट गई, अब ये जजाम सर पर आ गया हमारे। मुआयना करें, अच्छी तरह मुआयना करें ताकि मेरी जो भी हालत है मालूम। शैले बुजुर्ग सिर्फ तुष्टिया थी। शहजादी, शहजादी। निकार खातून, लगता है रुस्तम ने तुम्हें निकाल दिया है। हुरम सुल्तान का पैगाम मिलते ही उसने मुझे तलाक दे दी शहजादी। इससे बेहतर था वो मेरी जान ले लेता। किस चीज का इंतजार था? अगर मैं ना होती तो बहुत पहले ही वो तुमसे जान छुड़ा लेता। तुम्हारा हक तुम्हें दे दिया तो इस पर तुम्हें शुक्र अदा करना चाहिए। यह नामुमकिन है शहजादी, अल्लाह का शुक्र है मैंने पहले ही तदबीर कर ली थी। ये सोचकर कि मेरे साथ कुछ भी हो सकता है मैं कुछ अशरफिया छुपाती रही थी। काजी से शिकायत करती थी, वो तुम्हारा हक देने पर मजबूर है। कैसे करती शहजादी? काजी के पास जाने से पहले मेरा सर कलम हो जाता। मैं अपनी जान बचने पर शुक्र अदा कर रही हूँ। सच कहती हो निगार, रुस्तम को अब कोई भी खौफ नहीं रहा। अब क्या करोगी तुम निगार खातून? मैं अपना कोई बंदोबस्त कर लूंगी शहजादी, जैसा कि मैंने बताया कुछ अशरफियां छुपा रखी हैं अपने पास, काफी है मेरे लिए। किसी चीज की जरूरत हो तो खबर करना, जहां जाओगी पता बता देना। उदास मत होना खातून, रुस्तम के सर मुसीबत मुसल्लत करती है, खून के आंसू रुलाऊंगी उसे।
अब आप उठ सकते हैं पाशा। क्या सूरत हाल है मुशे साहब? क्या मैं बीमार हूं? क्या करीब उलमर्ग हूं? शुक्र है जजाम की ऐसी कोई अलामत मुझे तो नहीं मिली है पाशा, लेकिन अक्सर ये बीमारी छुपी रहती है, खुद को जाहिर करने से पहले ही इंसान के जिस्म को खत्म कर देती है। आप होश में तो हैं मुशे साहब? मैं ठीक कह रहा हूं पाशा, इस बीमारी के मुतालिक कभी भी कोई हतमी बात नहीं की जा सकती। अभी तो तुम कह रहे थे कि मैं बीमार नहीं हूं मुशे साहब। तो मैं बीमार नहीं, ये मौजू यही खत्म हो जाना चाहिए। फौरन पाए तक जाकर यही बताएंगे कि मैं बीमार नहीं हूं, बल्कि कल हम साथ रवाना होंगे। माजरत चाहता हूं पाशा, आपको कोई बीमारी नहीं है साबित किए बगैर मैं कुछ नहीं कह सकता। इसकी सजा बहुत सख्त है, अगर आप बीमार हुए तो इसका हिसाब कैसे दूंगा मैं आका को? मेरे पास इतना वक्त नहीं है, मुझे फौरन पाए तक जाना है, अच्छी तरह मुआयना करो मेरा। अफसोस है पाशा, करने के लिए कुछ भी नहीं। रुकिए पाशा, हरगिज अपनी जगह से मत लीजिएगा। क्या हुआ? क्या ही है जो है पाशा, आपके बालों से जो निकली है, आप भी इसके शाहिद हैं क्या? शाहिद हैं साहब, शाहिद हैं साहब। निगार खातून, नसुआ फंदी, तुम यहां क्या कर रही हो? रुस्तम, लगता है तलाक दे दिया तुम्हें। आपको बेआराम किया मैंने। कैसा बेआराम खातून, बताओ जरा क्या हुआ? मैं अब तलाक याफ्ता खातून हूं, बुरा मत मनाइएगा, आपके पास आ गई, लेकिन अब मेरे पास कोई जगह नहीं। कुछ अशरफियां जरूर हैं, एक घर ले लूंगी, लेकिन आपकी मदद की जरूरत है। यह आसान है, ढूंढ लेंगे तुम्हारे लिए घर। पहले ये बताओ उसके बाद तुम अकेली क्या करोगी? कुछ अरसे तक सर छुपाने के लिए जगह मिल जाए काफी है, बाद में वैसे भी नहीं रुकूंगी, यहां से चली जाऊंगी। कहां जाओगी तुम? आपसे एक अर्ज है नसुआ फंदी, मुझे मेरी बेटी का पता बता दे, वो जहां भी है मैं उसके पास जाना चाहती हूँ। 3 बरस गुजर गए हैं खातून, अल्लाह जाने अब वो कहां होगी। जिंदगी में मेरी बेटी के सिवा मेरा कोई नहीं, अगर आप मेरी मदद करेंगे तो मैं अपनी बकिया जिंदगी अपनी बेटी के साथ खुश रहकर गुजार सकूंगी। परसों मेरी खताओं के बावजूद आपने मेरा ख्याल रखा, मेरी मदद की, अब सिर्फ एक बार, बस आखिरी बार आप मेरी मदद कर दें, खुदारा मुझे मेरी बेटी से मिलवा दें। आओ शहजादे। वालिदा, शाह सुल्तान की जानिब से मकतूब आया है, बहुत जल्द रुस्तम पाशा का किस्सा तमाम हो जाएगा। क्या तहरीर किया शहजादी ने?
रुस्तम को जुजाम हो गया है, यह जुबान सतेआम है। 400 यह खबर फैल चुकी है। ऐसे सूरत हाल में आका शादी को मंसूख करने पर मजबूर हो जाएंगे। हुरम सुल्तान, इस साजिश के पीछे आपका और मेरा हाथ समझकर अगर आका को सब कुछ बता देंगी तो फिर इसकी क्या वजाहत करेंगे? इस बात को साबित करना मुमकिन नहीं है मेरे बेटे। हुरम चाहे कितनी ही कोशिश कर ले, तुम्हारे और आका के दरमियान हरगिज नहीं आ सकती। मैं कभी इसकी इजाजत नहीं दूंगी उसे। आओ। शहजादे मोहतरम, क्या हुआ खातून, कोई मसला है क्या? माहे दौरा सुल्तान ने आपके लिए तैयारी का हुक्म फरमाया था शहजादे। एक शहजादे से दरोगोई की सजा जानती हो क्या तुम खातून? मुझे सिर्फ एक बार अपनी जन्नत में पनाह दे दें, बाद में जहन्नम की आग में जलने के लिए भी आमादा हूं। शहजादे मौजम को मेरी आमद की खबर दें। माजरत खातून, शहजादे मोहतरम अपनी कनीज के साथ हैं। रमैसा खातून। माजरत शहजादे, मैं आपको बेदार करना नहीं चाहती थी। कहाँ जा रही हो तुम? आप बेआराम ना हो इसलिए मैं। नहीं, ठहरो, खाना तनावल कर लें फिर चली जाना। ठीक है, मैं बाद में आ जाऊंगी। फिर आगा, शहजादे के लिए खाना तैयार करवाएं, मैं भी उनके साथ तनावल करूंगी, उसी लिहाज से बनवाएं। सलमान पाशा, सफर हिंद और मिस्र के मुतालिक तुम्हारी तहरीर करदा तफसीलात का मैंने मुताला किया है। सफर की कामयाबी हर किसी को मालूम है, लेकिन मिस्र में तुम्हारी खिदमात और निजाम को बेहतर बनाने के लिए तुमने जो इस्लाहात की हैं उस पर इनाम के हकदार हो। आपकी नवाजिश है आका। लुत्फ पाशा, इस मामले पर दरबार में बहस की जाए। इसके अलावा सलमान पाशा को वजीर अव्वल के तौर पर तैनात कर रहा हूं। आज के बाद तो मेरे वजीर हो, खैरियत का वसीला होगा मुझे उम्मीद है। आप जैसे अजीम आका और अजीम हुक्मरान का वजीर बनना मेरे लिए बायस शर्फ है मेरे आका।
मेरे आका हकीम मोशे साहब तशरीफ लाए हैं। फौरन उसे यहां भेजो। आका, आपके हुक्म के मुताबिक रुस्तम पाशा का मुआयना कर लिया। आओ मेहमान। वालिदा, मुझे याद किया आपने। देखो ये सब तुम्हारे लिए हैं, मैंने खुसूसी तौर पे मंगवाए हैं, खुद ही पसंद कर लो। बताइए मोशे साहब, मुआयने का नतीजा कैसा रहा? क्या वो सब दुरुस्त है? बिल्कुल दुरुस्त नहीं। रुस्तम पाशा मोहतरम को कतन कोई जजाम नहीं, इसके अलावा कोई दूसरी बीमारी भी नहीं, शुक्र है। क्या आपको यकीन है? मुझे बिल्कुल यकीन है आका, अल्लाह का शुक्र है। लेकिन मोशे साहब, आपने ये कहा था कि ये बीमारी आसानी से जाहिर नहीं होती। आप बरहक हैं पाशा, लेकिन उनके सेहतमंद होने का मुझे पूरी तरह से यकीन है। मेरे साथ जाने वाले खिदमतगार भी इस बात के गवाह हैं। आप किस तरह ऐसे यकीन से कह सकते हैं? अगर बीमारी बाद में सामने आ गई तो क्या करेंगे? पाशा के बालों से मुझे ये मिली है आका। ये क्या है? ये जू है। आपको मालूम है जजा में मुब्तला शख्स को जू नहीं हो सकती आका। इस बिना पर यह कहा जा सकता है कि पाशा और मेहरमा सुल्तान की शादी होने में कोई परेशानी नहीं। मेहरमा सुल्तान की मदद करें, मैं चाहती हूँ कि तुम ये जेबदन करके देख लो। जो सबसे ज्यादा खूबसूरत होगा वो मुंतखब करोगी तुम। मैं चाहती हूँ हर चीज बहुत मुनफरिद हो, आखिर मेरी जान सी बेटी हो तुम। वालिदा, आप कहीं उजरत से काम तो नहीं ले रही? क्या हो जाए कुछ नहीं मालूम। अफीफा खातून, आपने बताया नहीं क्या? आपका बताना ज्यादा मुनासिब होगा, यही सोच कर नहीं बताया मलिका। आला, मेहरमा रुस्तम पाशा शादी के लिए रवाना हो चुके हैं। ये कैसे हो सकता है? जुजाम नहीं है क्या उन्हें? वल्लाह मैंने जिंदगी में ऐसा खुशकिस्मत इंसान नहीं देखा। अकल नहीं मानती कि एक आदमी की किस्मत जोर आवर हो तो जो भी उसे पूरा फायदा पहुंचाती है। कैसी खुशकिस्मत है लुत्फो पाशा, मोशे साहब को खरीदा गया है, साफ जाहिर है। मेरा नहीं ख्याल शहजादी, हरगिज नहीं। लेकिन रुस्तम को अगर पहले से खबर मिल गई होगी तो उसने जानबूझकर जूं अपने सर में डाल ली होगी। हाँ। वो बिल्कुल कर सकता है, तो अस्तग़फ़िरुल्लाह, उस जैसे शख्स से कुछ भी बईद नहीं शहजादी। उसका अगर कोई फायदा हो रहा हो तो वो कोई भी कदम उठा सकता है, तो अस्तग़फ़िरुल्लाह। आखिर तुम क्यों खामोश हो हमशीरा, कहीं शिकस्त पर दिल बर्दाश्ता तो नहीं हो गई? तुम कैसी बात कर रही हो हसीना, तुम किसकी तरफदार हो? शिकस्त से पहले जीत का मजा लेना चाहती हो? अस्तग़फ़िरुल्लाह, हम सब पर नकारा होने का इल्जाम लगाया था तुमने, लेकिन जैसा कि देख रही हो अब तुम में और हम में कोई फर्क मौजूद नहीं। खुद पर ज्यादा भरोसा करने का नतीजा यही होता है। तुम्हें भी शिकस्त हुई। मैं शिकस्त नहीं खाती हसीना, अभी निकाह नहीं हुआ है तो मतलब कि शिकस्त भी नहीं हुई, ऐसा ही है ना? आपके हुक्म के मुताबिक तमाम तदाबीर कर ली थी पाशा, आप मुतमईन रहे। मजीद तदाबीर करने में फायदा है अजीज, हमारे दुश्मन क्या करेंगे इसका कुछ अंदाजा नहीं। गुलबहार खातून, ये तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि जजाम के मरीजों में जू नहीं होती?
मेरे बाबा एक हकीम थे पाशा, उनके साथ मैं भी काम करती थी। अजीज आगा, गुलबहार अगर मुझे ना बचाती तो हम इस वक्त पाए तक ना जा रहे होते। ये खुशकिस्मती नहीं तो और क्या है।